ये मेरा एपीसी का यूपीएस है, जिसका नंबर है यूपीएस 600, और ये उसकी ऑन ऑफ स्विच है। अभी मेरा इनपुट पावर ऑन है। ये इसकी बैटरी है, और ये ट्रांसफार्मर है, और ये आउटपुट है एसी वोल्टेज, और ये उसकी पूरी सर्किट डायग्राम है। अभी मेरे को प्रॉब्लम ये हो रही है कि अभी सपोज मेरे पावर चला गया मेरे घर पे, और मेरा अभी सिर्फ यूपीएस पे सिर्फ मेरा कंप्यूटर ही चल रहा है और उसका मॉनिटर। तो जब भी लाइट जाती है तब आप सुन रहे हो ये आवाज़, देखो ऐसी आ रही हो, और मेरा आउटपुट वोल्टेज भी ब्लिंक कर रहा है। तो मेरा इसका क्या प्रॉब्लम हो सकता है, आप मेरे को कमेंट में सजेस्ट करो। ये पूरा डायग्राम मैं थोड़ा क्लोजली आपको दिखा देता हूँ, शायद ये पूरा थोड़ा क्लोजली दिखा देता हूँ आपको। तो मेरे को सजेस्ट करो कि ये प्रॉब्लम क्या हो सकती है। मैं घर पे उसको ठीक कर सकता हूँ, और मैं थोड़ा बेसिक नॉलेज जानता हूँ, मैं बिगिनर हूँ, मेरा एक्सपर्ट नहीं हूँ मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो मेरे को थोड़ा सजेस्ट करो, इसका कोई प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो तो। ये पूरा मैंने आपको दिखा रहा हूँ, मेरा सर्किट डायग्राम। तो आप मेरे को सजेस्ट करो कमेंट में। थैंक यू गाइस।